दोस्तों नमस्कार। आज हम एक बहुत ही बेहतरीन रिज़ल्ट के साथ में यहाँ पे आए हुए हैं। कानपुर देहात के पास में तहसील डेरापुर नुनारी के पास में एक ये छोटा सा गांव पड़ता है विशोहा, जहाँ पे ये अंकिता जी बैठी हुई हैं और बगल में इनके फादर हैं प्रदीप शुक्ला जी, और ये हैं मुकेश काका जी जो गांव में फेमस हैं, और ये हैं इनकी माता जी। तो आइए जानते हैं इनको क्या दिक्कत थी और कितने दिनों से इनको ये दिक्कत थी और क्या क्या आराम मिला है। क्या नाम है आपका? अच्छा, तो आपको क्या दिक्कत थी? 2 साल से आवाज़ नहीं आ रही थी। अच्छा, तो कहीं डॉक्टर से इलाज कराया था? इलाज कराया। अच्छा, कानपुर में? कानपुर में। तो वहाँ डॉक्टर पे ने क्या बोला था? डॉक्टर ने पहले तो इलाज किया, उसके बाद में बता दिया कि बिना ऑपरेशन के आवाज़ नहीं आएगी। अच्छा, तो तुम्हें ये जो फूड सप्लीमेंट है इससे फ़ायदा हुआ है? बहुत ज़्यादा। अच्छा, कितने दिन में आवाज़ वापस आई है? 15 से 20 दिन के बीच में। 15 से 20 दिन में इनकी आवाज़ वापस आई है। आइए थोड़ी सी जानकारी इनके फादर से भी लेते हैं। क्या ये बात सही है शुक्ला जी? सही है। अच्छा, गांव के ही एक ये रहने वाले हैं हमारे श्रीमान मुकेश काका जी, तो इनसे जान लेते हैं क्या ये बात सही है सर कि इनकी आवाज़ इसी फूड सप्लीमेंट से 15 से 20 दिन में आई है? बिल्कुल सही है। अच्छा, ये इनकी माता जी बैठी हुई हैं, आपका भी यही कहना है? इनकी आवाज़ इसी दवा से आई है? तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों ने देखा कि ये हमारा जो फूड सप्लीमेंट है ये बहुत ही बेहतरीन रिज़ल्ट दे रहा है। तो आप एक छोटा सा मैसेज दीजिए लोगों को, क्या ये दवा लोगों को लेनी चाहिए, फूड सप्लीमेंट लेना चाहिए? लेना चाहिए। अच्छा जी, ठीक है दोस्तों, मिलते हैं फिर किसी एक और नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार।